जैसा आप लोग देख सकते हैं यहाँ बहुत गर्मी है। वेल्डिंग मशीन हम लोग का चल रहा है। इधर वेल्डर साहब वेल्डिंग मार रहे हैं। गांड फट रहा है गाइस वेल्डिंग मारते मारते। यहाँ देख सकते हैं आप लोग पसीना पसीना हो गया गाइस। ये देखिए आप पसीना निकल रहा है, वेल्डिंग हो रहा है। वेल्डिंग रुकना नहीं चाहिए। हम लोग का कॉन्ट्रैक्टर बोल के गया है वेल्डिंग रुका तो पसीना गांड से चुआ देंगे। हम लोग का कॉन्ट्रैक्टर मदन दास कॉन्ट्रैक्टर है। देख सकते हैं आप लोग कितना खतरनाक टेकिंग हो रहा है गाइस। ठेकेदार हम लोग का गुटखा इतना खाता है गाइस, का ही बोले। खाता है घोट भी जाता है। बहुत खतरनाक इंसान है गाइस। ऐसा आदमी आप लोग को देखते मिलते रहेगा। देखिए कितना खतरनाक हीट है। इधर पतरा का हीट मार रहा है गाइस, पसीना निकल रहा है। क्या बोलूं।